Who does not love this? A bowl of soup मैगी नूडल्स। अगर आपको बहुत सर्दी या खांसी है, आप इस सूप लाइक मैगी ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको सूप पसंद नहीं है तो इसके लिए मैंने 2 पैकेट मैगी ले लिए हैं। आप देख सकते हैं ये बॉयल हो चुके हैं और मैंने यहाँ पर मैगी मसाला की 1 पैकेट भी डाल चुकी हूँ। उसके बाद और 1 पैकेट और उसके बाद थोड़ा सा गरम मसाला डाल के इसको सर्व कीजिए और स्वस्थ रहे और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। बाय।